गवर्नमेंट एग्जाम की पल पल की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दें। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एसएससी एमटीएस 2019 के टायर 1 के कट ऑफ के बारे में, रीजन वाइज कट ऑफ के बारे में यहाँ पे हम जानेंगे। यहाँ पे आपका सीआर रीजन में पड़ता है, आपका यूपी एंड बिहार पड़ता है, एंड इस यूपी एंड बिहार में क्या कुछ यहाँ पे वैकेंसी है, उसके साथ साथ यहाँ पे क्या कुछ कट ऑफ गया है, इसके साथ साथ यहाँ पे क्या कुछ कंपटीशन रहने वाला है टायर 2 एग्जाम के लिए, सारे कुछ इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, देखते हैं यहाँ पे टोटल वैकेंसीज कितना है। तो यहाँ पे टोटल वैकेंसी की बात किया जाए तो यहाँ पे देख सकते हैं यूपी की और बिहार के दोनों के वैकेंसी को मिला के 910 टोटल वैकेंसी है। और उसमें से यूपी में जो वैकेंसी है 687 यूपी का वैकेंसी है। यहाँ पे बिहार की बात किया जाए तो 223 बिहार में वैकेंसी है, एंड बाकी सारे यहाँ पे आप देख सकते हैं जनरल के लिए आपका 325 है, 52 है यहाँ पे, ओबीसी का 187 है, एससी का 27 है, एसटी का आपका 68 है, ईडब्ल्यूएस के 53 है। ये सारे आप देख लेना, इसके आप स्क्रीनशॉट एक जरूर ले लेना। अब चलिए आप बात कर लेते हैं यहाँ पे ये जो वैकेंसी, इस वैकेंसी के रिगार्डिंग यहाँ पे क्या कुछ कितना कुछ जो है कैंडिडेट को टायर 2 के लिए अपेयर किया गया है, एंड क्या कुछ यहाँ पे कट ऑफ आया है टायर 1 में, एंड क्या कुछ जो है यहाँ पे आपका कॉम्पिटिशन रहने वाला है। तो आपका उत्तर प्रदेश की पहले बात कर लेते हैं। उत्तर प्रदेश में आपका ईडब्ल्यूएस का कितना वैकेंसी है। उत्तर प्रदेश में आपका ईडब्ल्यूएस का जो वैकेंसी है ये आपका 53 वैकेंसी है। इस 53 वैकेंसी के रिगार्डिंग यहाँ पे टोटल कैंडिडेट को टायर 2 के लिए अपेयर किया गया है। 795 कैंडिडेट को टायर 2 के लिए अपेयर किया गया है, और यहाँ पे कट ऑफ जो गया है आपका 78 कट ऑफ गया है। एंड एससी की बात किया जाए तो एससी का कितना है यहाँ पे यूपी में जो वैकेंसी का था, एससी में आपका 27 वैकेंसी था। इस 27 वैकेंसी के रिगार्डिंग 404 कैंडिडेट को सिलेक्ट किया गया है, यानी कि आपका 15 गुना सिलेक्ट किया गया है। एंड यहाँ पे जो कट ऑफ गया है आपका 73 कट ऑफ गया है। ठीक उसी तरह एसटी की बात किया जाए तो एसटी में वैकेंसी 68 वैकेंसी है आपका एसटी में। अब इस 68 वैकेंसी के रिगार्डिंग आपका जो है 1020 कैंडिडेट को सिलेक्ट किया गया है, एंड यहाँ पे कट ऑफ गया है आपका 57 कट ऑफ गया है। एंड ESM की बात किया जाए, यानी कि एक सर्विसमैन की बात किया जाए तो एक सर्विसमैन का यहाँ पे आपका जो है 48 को यहाँ पे सिलेक्ट किया गया है टायर 2 के लिए, एंड यहाँ पे आपका 20 जो है यहाँ पे ओनली कट ऑफ गया है। एंड OH की बात किया जाए तो OH की बात किया जाए तो 180 कैंडिडेट को सिलेक्ट किया गया है, एंड जो है आपका 65 कट ऑफ गया है। और HH की बात किया जाए तो 90 कैंडिडेट को सिलेक्ट किया गया है, एंड जो है 44 कट ऑफ गया है। अब OBC की बात करते हैं तो OBC का 187 यहाँ पे टोटल वैकेंसी है, OBC का 187। इस वैकेंसी के रिगार्डिंग जो है 2805 कैंडिडेट को जो है टायर 2 के लिए सिलेक्ट किया गया है, एंड ओबीसी का कट ऑफ गया है आपका 73 जो है आपका उत्तर प्रदेश में कट ऑफ गया है। अब VH की बात कर लेते हैं। VH में टोटल जो है 90 कैंडिडेट को सिलेक्ट किया गया है, और यहाँ पे आपका 64 कट ऑफ गया है। और यहाँ पे अदर्स की सेक्शन की बात किया जाए तो अदर्स में यहाँ पे 15 कैंडिडेट को सिलेक्ट किया गया है, एंड जो है आपका 51 अदर्स का कट ऑफ गया है, एक ही वैकेंसी है यहाँ पे। अब जनरल की बात कर लेते हैं तो जनरल में आपका टोटल यहाँ पे कितना वैकेंसी है। जनरल में आपका 352 यहाँ पे टोटल वैकेंसी है, 352 यहाँ पे टोटल वैकेंसी है। इस 352 वैकेंसी के रिगार्डिंग आपका 5280 कैंडिडेट को यहाँ पे टायर 2 के लिए सिलेक्ट किया गया है, यानी यहाँ पे कट ऑफ आपका 75 गया है, यानी कि यहाँ से समझ सकते हैं कि कितना कुछ जो है यहाँ पे कंपटीशन होने वाला है। अब बात कर लेते हैं, ये आपका उत्तर प्रदेश का हो गया। आप चलते हैं हम बिहार की ओर चलते हैं। तो बिहार में यहाँ पे देख सकते हैं पहले आपका ईडब्ल्यूएस आता है, तो पहले ईडब्ल्यूएस देख लीजिए। यहाँ पे ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की बात की जाए तो आपका 270 कैंडिडेट को सिलेक्ट किया गया है, इनका कट ऑफ जो गया है 83 कट ऑफ गया है। एससी की बात किया जाए तो एससी में जो है 270 कैंडिडेट को सिलेक्ट किया गया है, एंड इनका कट ऑफ जो है आपका 76 गया है। एसटी की बात किया जाए तो 345 कैंडिडेट को सिलेक्ट किया गया है। एसटी का वैकेंसी आपका बिहार में कितना था, आपका 18 यहाँ पे वैकेंसी था। उसके रिगार्डिंग एससी का जो है आपका एसटी का 18 वैकेंसी था, उसके रिगार्डिंग यहाँ पे बात किया जाए तो 345 कैंडिडेट को आपको यहाँ पे बुलाया जाएगा। अब यहाँ पे कट ऑफ जो है आपका 62 यहाँ पे कट ऑफ गया है। EMS की बात करें तो 24 कैंडिडेट को सिलेक्ट किया गया है, और जो है कट ऑफ आपका 20 कट ऑफ गया है। HH की बात किया जाए तो जो है 60 कैंडिडेट को सिलेक्ट किया गया है, इनका कट ऑफ जो है 50 गया है। अब OBC की बात करते हैं। OBC का बिहार में टोटल कितना वैकेंसी है, आपका 34 टोटल वैकेंसी है। टोटल यहाँ पे 34 जो है OBC का वैकेंसी, इसके रिगार्डिंग जो है 510 कम जो है कैंडिडेट को यहाँ पे सिलेक्ट किया गया है टायर 2 के लिए, यानी यहाँ पे कट ऑफ कितना गया है 81 फ्रेंड्स कट ऑफ गया है यहाँ पे। VH की बात करते हैं तो आपका यहाँ पे 30 जो है यहाँ पे कैंडिडेट को सिलेक्ट किए गए हैं, यानी यहाँ पे 2 वैकेंसी है, 2 वैकेंसी के रिगार्डिंग 30 कैंडिडेट को सिलेक्ट किए गए हैं, इनका कट ऑफ जो गया है 75 कट ऑफ गया है। एंड यहाँ पे अदर्स की बात किया जाए तो अदर्स में एक वैकेंसी है, उसके रिगार्डिंग 15 कैंडिडेट को टायर 2 के लिए सिलेक्ट किया गया है, एंड इनका जो है कट ऑफ गया है 51 कट ऑफ गया है। अब जनरल की बात करते हैं तो जनरल में यहाँ पे वैकेंसी 130 है, 130 वैकेंसी है यहाँ पे जनरल का।
अब इस 130 के रिगार्डिंग 1950 कैंडिडेट को टायर 2 के लिए यहाँ पे सिलेक्ट किया गया है एंड इनका कट ऑफ जो गया है जनरल का कट ऑफ आपका 82 गया है। तो आप समझ सकते हैं कि बहुत ही ज़्यादा जो है आपको यहाँ पे टायर 2 के लिए बुलाया गया है एंड टायर 2 में आपका डिस्क्रिप्टिव टाइप जो है यहाँ पे आपका पेपर होने वाला है। जो सारे फ्रेंड्स यहाँ पे अपीयर हो चुके हैं टायर 1 में वो बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करिए, क्योंकि जो है कंपटीशन बहुत ही बढ़िया कंपटीशन यहाँ पे होने वाला है। तो आज के लिए वीडियो इतना ही। वीडियो में अगर कुछ इन्फॉर्मेशन यूजफुल लगा तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा एंड ऐसे और इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ज़रूर रखिएगा फ्रेंड्स। थैंक यू फॉर वॉचिंग।